क्या तुमको पता है जब भी हमको छींक आती है तो ये हमारी आंखें जो है ये बंद क्यों हो जाती हैं? इनसे क्या कनेक्शन है यार? तो सुनो, सबसे पहले तो ये समझो कि हमको छींक आती ही क्यों है। जब भी हमारी नाक में कुछ घुस जाता है, परफ्यूम, डस्ट, तो ये सब जो है ना नाक में जाने के बाद लुंगी डांस करने लग जाते हैं। तो दिमाग के पास जो है ना सिग्नल जाता है और दिमाग बोलता है कि भिड़ू ये पार्टिकल जो है ना बॉडी को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इनको तुरंत बाहर फेंको। और छींक आते वक्त हमारी आंखें इसलिए बंद हो जाती हैं कि वो नाक से निकला हुआ गंदा पार्टिकल हमारी आंख में न चला जाए, इसलिए तो छींक आने का प्रेशर इतनी तेज होता है।